नमस्कार दोस्तों, मेरे वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। मैं आज बताने जा रहा हूँ बायोकॉम्बिन सिरप के बारे में, जो कि जिसको मैन्युफैक्चर करती है बायोकेम कंपनी ने। इसमें दोस्तों मिला हुआ है सेट्राजिन, हाइड्रोक्लोराइड, डेक्सट्रोमेथासोन और HBr एंड फेनोलिफ्रेन HCl मिला हुआ है। तो दोस्तों चलिए बताते हैं इसमें कितने कितने मिले हुए हैं। इसमें दोस्तों सेट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg मिला हुआ है, डेक्सोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg मिला हुआ है, फेनोलिफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg मिला हुआ है और ये मिंट फ्लेवर का होती है दोस्तों। तो दोस्तों आइए बताते हैं इसे किस काम में आती है। ये दोस्तों सेट्राजिन सर्दी के काम में आती है, जिसको सर्दी है उसको बहुत ही ज़्यादा असरदार करती है और खांसी में भी बहुत अच्छी लाभदायक है। ये दोस्तों सर्दी खांसी में अधिकतर काम आती है। तो दोस्तों इसका डोज़ है, बच्चे इसे आधे ढक्कन ले सकते हैं सुबह शाम, 1.25 ml आधे ढक्कन ले सकते हैं, और बच्चे और बड़े आदमी लोग इसे एक एक ढक्कन 5 ml करके सुबह शाम ले सकते हैं। तो दोस्तों इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, इसे आराम से आप लोग ले सकते हैं, डॉक्टर की सलाह से ही लें। मेरी माने तो इसके MRP है दोस्तों 124 रुपये 10 पैसा। इसे देख सकते हैं दोस्तों, बायोकेम कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया होता है। बहुत ही रिजल्ट भी इसका बहुत अच्छा है दोस्तों। इसे आप यूज करें, डॉक्टर की सलाह से ही यूज करें, और डॉक्टर को अपने दिखा लें और यूज करें। इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक कर दें दोस्तों, और जितना हो सके उतना शेयर कर दें, जिसकी ये जानकारी दूसरों तक भी पहुंच सके। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।